सवाल पूछ लूं डायरेक्टली? जी। फैमिली प्रेशर में आके शादी तो नहीं कर रही हूँ, ऐसा कोई अफेयर हो, और क्योंकि तुम्हारी फैमिली चाहती है इसलिए तुम मुझसे शादी कर रही हो? एहसास की जो जुबान बन गए। किसने कहा हमें आपसे शादी करनी है? एहसास की जो जुबान बन गए, दिल में मेरे मेहमान बन गए। आपकी तारीफ में क्या कहें, आप हमारी जान बन गए। आप हमारी जान बन गए। आप ही रब, आप ईमान बन गए। आप